नमस्ते। आज हम स्पेस के रोचक तथ्य के बारे में बात करेंगे। स्पेस पूरी तरह से सुनसान है, यानी कि स्पेस में कोई शोर नहीं होता। स्पेस एक ऐसा जगह है जहां कुछ भी हवा या माध्यम नहीं होता। जब हम धरती पर आवाज सुनते हैं तो वह आवाज वाइब्रेशन के रूप में हम तक पहुंचती है, लेकिन स्पेस में ऐसा कुछ नहीं होता। साउंड वेव्स के लिए कोई चीज होती है जो उन्हें बाहर करे, जैसे कि हवा या पानी, लेकिन स्पेस में वो चीज नहीं होती। इसका मतलब है कि स्पेस में कोई भी शोर नहीं होता, क्योंकि साउंड वेव्स वहां ट्रैवल नहीं कर पाते। इसीलिए हम स्पेस को सुनसान कहते हैं। तो हमारी कान सही हैं, लेकिन स्पेस में आवाज सुनने का कोई तरीका नहीं होता। इसलिए स्पेस एक सुनसान जगह है जहां कोई भी शोर नहीं होता।